नमस्कार। आज हम जानेंगे टस्क्यूडेक्स सायरप के बारे में। तो यह एक ड्राई कफ़ के लिए बहुत ही बेहतरीन सायरप है। अगर आपके बच्चों को भी काफ़ी समय से खांसी चल रही है, आराम नहीं मिल रहा है, तो इस सायरप को आप दिन में 7.5 ml 3 बार दे सकते हैं, अगर उनका वेट 15 kg से ऊपर हो। और अगर 15 kg से वेट कम हो तो 5 ml सुबह शाम दे सकते हैं। टस्क्यूडेक्स सायरप का रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है। इसकी MRP लगभग 105 रुपये है और बहुत ही जल्दी ड्राई कफ़ के लिए इससे राहत मिलती है। धन्यवाद।